देखिए, सूखे खांसी के लिए आज मैं आपको एक बहुत ही बढ़िया नुस्खा बताने जा रहा हूँ। अगर आप उसे लेते हैं तो डेफ़िनेटली आपका खांसी के लिए जो भी दिक्कत हो रहा है वो ख़त्म हो जाएगा। ठीक है? तो देखिए, एक सूखे खांसी मतलब क्या? आप जब खाँसते हैं तब कोई भी कफ, बलगम ये सब कुछ नहीं निकलता, सिर्फ़ आप खाँसते हैं, उसी को सूखे खांसी कहते हैं। ठीक है? अगर आपको ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है तो आप इसको ट्राई कर सकते हैं। इसका कोई भी नुकसान नहीं, कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। ईज़िली बन भी जाता है और आप इसे खुद बना सकते हैं, वो भी घर पर ही बना सकते हैं। आपके रसोई में मौजूद है ये चीज़ और आप इसे हर रोज़ खाते हैं। तो वो चीज़ क्या है? तो वो चीज़ हल्दी है दोस्तों। तो वो उसको किस तरीके से सेवन करना है वो मैं थोड़ा आपको बता दे रहा हूँ। तो देखिए, सबसे पहली बात, हल्दी पैकेट वाली नहीं लाना है, जो आपके घर में है उसको भी नहीं इस्तेमाल करना है। हाँ, अगर गाँठे वाली आपको पिसा-पिसाया आपके रसोई में मौजूद है तो आप उसको ले सकते हैं। अदरवाइज़ आप दुकान में जाइए, आप गाँठे वाली हल्दी लेकर के आइए और उसको पीस लीजिए या फिर किसी भी मशीन ग्राइंडर से पिसवा कर के लाइए और उस चीज़ को आपको इस्तेमाल करना है। मतलब पूरा नेचुरल होना चाहिए, तभी जाके ये काम करेगा। और क्या करना है, आपका पाउडर रेडी हो गया, उसके बाद सिंपल आधा चम्मच लेना है और आधा चम्मच डायरेक्ट मुंह में डाल सकते हैं और डाल के जैसा आप गुटखा को मतलब धीरे धीरे करके ख़त्म करते हैं, ठीक वैसा ही आप चॉकलेट या टॉफ़ी की तरह धीरे धीरे एक दांतों की मतलब साइड में दबा करके आप धीरे धीरे से उसको चूस सकते हैं। और करीब उनको लगभग आधे घंटे से नीचे तो ख़त्म मत करिए, क्योंकि उतना तो लगना ही चाहिए। ऐसा धीरे धीरे आपके सलाइवे के साथ साथ आपके अंदर जाए, गले के अंदर। ठीक है? तो ऐसा करना होगा। और दूसरी चीज़ क्या कर सकते हैं, तो सबसे पहली चीज़, एक चम्मच हल्दी आपको एक गिलास पानी में डाल देना है और थोड़ा नमक डाल देना है, चौथाई चम्मच के बराबर। और उन पानी को आपको उबालना है और तब तक उबालना है जब तक वो एक गिलास पानी आधा गिलास ना रह जाए। ठीक है? और उतना उबालने के बाद आप उसको थोड़ी ठंडी होने दें और चाय की तरह सिप सिप करके पिए। ये होगी दूसरी रेमेडी। इन दोनों को आप ट्राई कीजिए, आपको डेफिनेटली बहुत फ़ायदा मिलेगा। तो ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।